शिट, ये एग है क्या डायनासोर का? नो नो बेबी नो, शिट। सो व्हाट्स अप गाइस, थैंक्स फॉर वाचिंग अनदर एपिसोड। दिस इज़ मी पीयूष। तो आज हमारे पास है एक बेस्ट बजट गेमिंग वीआर जिसमें आप 3D मूवीज़ देख सकते हैं, 3D गेम्स खेल सकते हैं और तो और इसमें आप कॉल रिसीव भी कर सकते हैं। तो चलिए इसे जल्दी जल्दी अनबॉक्स कर लेते हैं क्योंकि मेरी एक्साइटमेंट थम नहीं रही है यहाँ पर। तो चलिए जल्दी करते हैं। तो जिसको भी ये बाय करना है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा हर बार की तरह, और कमेंट में भी मैंने पिन करा है। तो यहाँ पर मुझे कुछ बैंगवुड के स्टिकर्स मिले हैं, तो आप बैंगवुड को चेकआउट कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये है VR सिनिकॉन और इसको अनबॉक्स करने के लिए आपको साइड में से स्लाइड करना होगा। और बॉक्स काफ़ी सिंपल है, इसका ब्लैक बॉक्स है अंदर से। तो जल्दी से इसे अनबॉक्स कर लेते हैं। तो फाइनली अनबॉक्स हो चुके हैं। अब VR को पुकार लेते हैं। VR बाहर आओ बेटा, जल्दी आओ आओ। तो अभी VR को साइड में रखकर देखते हैं बॉक्स में हमें और क्या क्या मिलता है। तो बॉक्स के अंदर हमें मिलती है एक यूज़र मैनुअल, प्लस ये एक वारंटी कार्ड भी है। इसकी हमें वारंटी मिलती है 3 मंथ्स की। तो फाइनली बात करते हैं VR की। तो VR के साथ यहाँ पर हमें एक और चीज़ मिलती है, इसके अंदर कुछ ब्लू है। तो ये है क्लीनिंग क्लॉथ, आप इससे इसके लेंस को साफ़ कर सकते हैं। तो इसकी क्वालिटी सही है। इस VR का वेट है 450 ग्राम्स और ये है एक एडजस्टेबल बेल्ट जो कि आपके सिर के ऊपर से और साइड में से जाएगी। ऑप्टिकल लेंस पर हमें मिलती है एक प्रोटेक्शन फिल्म, तो इसे रिमूव कर लेते हैं पहले। लेंसेज की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, ये आपको एक क्लियर विजन देंगे। ऊपर की तरफ आपको कुछ व्हील्स मिलते हैं जिससे आप लेंस की फोकस को एडजस्ट कर सकते हैं। राइट लेंस के लिए हमें राइट व्हील मिलता है और लेफ्ट लेंस के लिए हमें लेफ्ट व्हील मिलता है। ऊपर की तरफ आपको एक और व्हील मिलता है जिससे आप लेंसेज की डिस्टेंस को एडजस्ट कर सकते हैं। सबसे अच्छी बात इस VR में ये है कि हमें इसमें हेडफोन भी मिलते हैं और वो भी एडजस्टेबल, तो हम इसमें गेम काफ़ी अच्छे तरीके से खेल सकते हैं और विद साउंड। यहाँ पर आपको मिल जाती है एक रिमूवेबल लेदर पैच जिसे आप साफ़ करने के लिए रिमूव भी कर सकते हैं। नीचे आपको मिलता है एक टच स्क्रीन बटन, इसे प्रेस करने के बाद वही ऑप्शन खुल आएंगे फ़ोन में जो कि फ़ोन की स्क्रीन को टच करने के बाद खुल कर आते हैं। ये हैं वॉल्यूम रोकर बटन्स, इससे आप वॉल्यूम अप कर सकते हो, इससे आप वॉल्यूम डाउन कर सकते हो। यहाँ पर आपको मिलता है एक मल्टी फंक्शन बटन जिससे आप कॉल रिसीव या रिजेक्ट कर सकते हो। इसके ऊपर आपको मिलता है एक माइक्रोफोन जिससे आप कॉल का आंसर दे सकते हो। इसको फ्रंट से ओपन करते ही आपको मिलता है इसके अंदर 3.5 mm का जैक जिससे आप अपने फ़ोन को कनेक्ट कर सकते हो। आप इस VR में किसी फ़ोन को एडजस्ट कर सकते हो सिवाय iPhone X के, क्योंकि यहाँ पर हमें मिलता है 3.5 mm का जैक, उसमें जैक है ही नहीं। बड़े फ़ोन भाई, बड़े फ़ोन। एक और चीज़ यार कॉन्टैक्ट नंबर मत मांगा करो, मैंने दिया तो है फेसबुक और इंस्टाग्राम का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में, तो जाओ यार वहाँ फॉलो करो। मेरे से कुछ पूछना है तो मैसेज करो, मैं 100% रिप्लाई दूंगा। इसकी मैन्युफैक्चरिंग क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। फ्रंट पर हमें मिलता है रिमूवेबल पैनल जिसे हम रिमूव कर फ़ोन के कैमरे को यूज़ कर सकते हैं बिना VR को उतारे। तो चलिए इसे यूज़ कर देखते हैं। ओह वाह, तो यहाँ पर क्लियरिटी काफ़ी अच्छी आ रही है। तो आप बीच में एक डॉट देख रहे होंगे जिससे सेलेक्ट कर सकते हो आप कुछ भी। तो यहाँ पर 2 गन्स हैं। तो अभी मैं खेल रहा हूँ ज़ॉम्बी किलर्स VR गेम। तो एक 360 गेम है, आप देखिए यहाँ पर विजन। वाह, तो मैं गन चूज़ कर लेता हूँ। दैट्स इट। ओह वाह, where is next? Shit, आजा। Oh shit। तो साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। मिशन कंप्लीट। तो चलिए अब 360 वीडियोस देखते हैं। तो डायनासोर आ रहा है। 360 विजन आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा है यहाँ पर। ओह वाह, डायनासोर की आवाज़ आ रही है। शिट, सामने ही है। Oh man। Baby no। Whoa। Shit। Ah। Oh no, Nachi। Go away। इस VR की प्राइस है 2000 रुपीज़ और ये काफ़ी अच्छे VR हैं। इसमें हमें लगभग वही फीचर्स मिल जाते हैं जो हमें सैमसंग के VR में मिलते हैं और इसकी मैन्युफैक्चरिंग क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, चाहे वो इसके एडजस्टेबल हेडफोन्स हो या इसकी लेदर पैच। जिसको भी ये बाय करना है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और मैंने कमेंट में भी पिन करा है। और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं फेसबुक और इंस्टाग्राम का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो जब तक के लिए जो मन में आए गाइस वो करें। डू वॉच योर हार्ट फील। स्टे ट्यून्ड विद द HFB अनबॉक्स गाइस। बाय।
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things.